इज़ अ वेरी प्रेशियस मंथ हम सभी के लिए, और अच्छा होता है कि मैं बैलेंस कर पाती हूँ काम और रोज़े दोनों भी। सो अभी तो मैं काफ़ी ज़्यादा फ्रूट खा के आई हूँ बिकॉज आई न्यू हैड टू कम हियर, सो फ्रूट एंड यूजुअली थोड़ा कुछ लाइट इकट्ठा अगर कुछ खा लें तो ठीक है। आई एम सो एक्साइटेड फॉर मयूर क्योंकि वो मेरे बहुत ही दिल के करीब वाले जो डिज़ाइनर्स होते हैं ना उनमें से एक हैं। बहुत ज़्यादा चाहती हूँ मैं उनको क्योंकि वो बहुत ही एक अच्छे इंसान हैं और इसलिए उनका काम इतना अच्छा लगता है। सो आई लव वेयरिंग व्हाट आई एम वेयरिंग टुडे, इट्स फ्रॉम हिज न्यू ब्रेथ लाइन वाइट एलिफेंट, एंड बहुत बहुत सारी शुभकामनाएं मैं उन्हें देना चाहूँगी एंड आई होप ही डज रियली वेल इवन इन हिज ब्रेथ लाइन। अभी जिस किस्म की गर्मी चल रही है मुंबई में या पूरे इंडिया में एक्चुअली, आप जितना लाइट पहने उतना ही बेहतर है। ऑब्वियसली वो तो कोई इट्स नॉट रॉकेट साइंस, किसी को बोलना नहीं पड़ता है कि आप सिल्क से दूर रहिए या आप सैटिन से दूर रहिए। एवरीबडी लव्स कॉटन। वाइट एलिफेंट मयूर की नई प्रेट लाइन है और मतलब इट्स कैजुअल क्लोथ्स, वरना वो इंडियन काफ़ी वेडिंग वेयर बनाते हैं, हेवी सिल्क एम्ब्रॉयडरी, जरदोजी, मिरर वर्क। तो मुझे इंटरेस्टिंग लगा क्योंकि इसमें ये सब एलिमेंट्स हैं जैसे मिरर वर्क वगैरह, बट फिर भी वो कैजुअल है। आई होप समर से मानसून की तरफ जल्दी हम पहुंच जाएं तो इट विल बी नाइस। समर में इसी तरह की अटायर जिसमें हवा आ सके। आदमियों के पास तो ऑप्शन कम है, आपको हमेशा पैंट या जीन्स पहननी पड़ती है, निकर पहन के आएंगे तो मुश्किल हो जाएगी। हमारे पास बहुत चॉइस है।